वाला तो पहला इवेंट होने वाला है, तो ये चालू होगा। अभी नहीं भेजा है, हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आई एम यश गुप्ता। तो आज यहाँ होने वाली है गया डिस्ट्रिक्ट एथलीट एसोसिएशन उनका मैच। अगर देखिए स्टेडियम तैयार है, ये स्टेडियम में होने वाला है 10 बजे से। चूना गिराने के खाली 200 रुपये लेते हैं। पहले फोटो